हुआ मोर। हम सभी अपने आसपास बचपन से लेकर आज तक कई सारे पक्षियों को देखते आए हैं। कुछ बहुत ही खूबसूरत हैं, तो किसी की वॉइस बहुत ही मीठी होती है। कोई आसमान में ऊंचा उड़ते हैं, तो कोई उड़ ही नहीं पाते। इन सब को देखकर आपके मन में एक सवाल तो आता ही होगा कि प्रकृति ने इन्हें इतना खूबसूरत और अलग कैसे बनाया। और इस वीडियो को देखने के बाद तो ये सवाल आपके मन में और भी ज्यादा आने वाले हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं दुनिया के 10 सबसे रेयर पक्षी जिन्हें आपने आज तक नहीं देखा होगा। नंबर 10, काकापो बर्ड। हमारी इस लिस्ट में नंबर 10 पर जो पक्षी है उसे 3 in 1 कहना गलत नहीं होगा,